उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में किसान मजदूर अधिकार संगठन के बैनर तले किसानों ने अपनी विभिन्न मांगों को लेकर अनोखे अंदाज में प्रदर्शन किया। किसान गले में आलू की माला पहनकर और हाथों में मक्के के पौधे लेकर कलेक्ट्रेट पहुंचे। किसानों ने बंद पड़ी साथा चीनी मिल को दोबारा शुरू करने, खाद, बिजली और पानी की समस्या दूर करने और खाद की कालाबाजारी पर रोक लगाने की मांग उठाई। प्रदर्शन के दौरान किसानों ने शंख बजाकर प्रशासन का ध्यान आकर्षित किया और ज्ञापन सौंपा। किसानों ने चेतावनी दी कि मांगे पूरी नहीं होने पर आंदोलन और तेज किया जाएगा। जिला कलेक्ट्रेट पर आए हमारे माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष ठाकुर पूरन सिंह के आह्वान पर पूरे उत्तर प्रदेश में आज एक दिन का धरना प्रदर्शन है और किसानों की विभिन्न मांगों को लेकर हम आज डीएम महोदय को ये बताने आए। जिला अलीगढ़ में हमारे में इतना भ्रष्टाचार हो रहा है, इतना भ्रष्टाचार हो रहा है कि किसानों का खून चूसा जा रहा है कि किसानों के अंश सुधारे जाएं, लेकिन आज तक धरातल पर किसानों के अंश नहीं सुधारे जा रहे।